हेलो गाइस, देखो आज हमारे पास बास्केट में कितनी सारी चीज़ें हैं। बारी बारी करके हम सभी चीज़ों को निकालेंगे और इसके बाद इसको अलग करके रखेंगे। उसके बाद हम ये भी देखेंगे ये जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चलती है या नहीं चलती है। तो यहाँ पर सबसे पहले ये देखो, ये मैंने निकाला है डंपर ट्रक, जो कि बहुत ही सुंदर है और इसको हम बाद में चलाकर भी देखेंगे। तो इसको अभी मैं साइड में रख देता हूँ। अरे वाह, ये देखो ये क्या है। ये तो एक कार है जो कि बहुत सुंदर है और इसकी जो विंडो है वो भी यहाँ पर खुल रही है। वाह, मैं तो बहुत खुश हूँ। वाह, चलो इसको भी हम साइड में रखते हैं एंड उसके बाद इसको भी हम चलाकर देख लेंगे। तो अब अगला जो हमारा टॉयज आने वाला है वो है ये। वाह, देखो छोटी सी एक कार है। ये भी एक छोटी सी एक कार है जो कि बहुत ही सुंदर है। देखने में बहुत छोटी है लेकिन बहुत सुंदर है ये। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये चलेगी भी। तो इसको हम देखते हैं थोड़ी देर के बाद कि ये चलती भी है या नहीं चलती है। नेक्स्ट टॉयज है हमारे पास। ओ ये तो टूट गया है। ये भी मेरी बहुत फेवरेट गाड़ी थी, लेकिन ये एक बार इसका एक्सीडेंट हो गया तो ये टूट गई। लेकिन चलो कोई बात नहीं, इसके पहिए यहाँ पर रहे हैं तो हम इन पहियों को ही चला लेंगे। अरे वाह, ये तो बहुत बड़ा खिलौना है जो कि एक ट्रैक्टर है। ये देखो गाइस, ये देखो, वाह बहुत ही सुंदर है और मेरा फेवरेट कलर है। ये गोलू का फेवरेट कलर है। ये बहुत सुंदर है, लेकिन इसकी छत और इसकी ट्रॉली कहाँ है। आइए देखते हैं बास्केट में कि इसकी जो ट्रॉली है वो बास्केट में है भी या नहीं है। अरे वाह, यहाँ पर इसकी ट्रॉली मुझे मिल गई है, लेकिन मैं इसे जोड़ूंगा कैसे, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है। गाइस आप बता दो मुझे कि मैं इसको किस तरह से जोड़ूं। चलिए अब इसे हम साइड में रखते हैं, उसके बाद देखते हैं कि हम इसे जोड़ पाते हैं या नहीं जोड़ पाते हैं। तो लास्ट में यहाँ पर लास्ट टॉय जो बचा है वो है ये। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही कि ये तो कोई गाड़ी नहीं है और इसमें टायर भी नहीं लगे हैं, तो फिर ये क्या होगा। अरे हाँ, वाह, ये तो मेरे ट्रैक्टर की छत है जो कि टूट गई थी और इसके बिना जो मेरा ट्रैक्टर है वो बहुत ही गंदा लग रहा था। और अब जब भी मैं अपने ट्रैक्टर को लेकर जाऊंगा तो इस छत को लगा लूंगा और फिर मुझे धूप ही नहीं लगेगी। तो चलिए अब सारे टॉयज को हम निकाल कर देख लेते हैं, इनको चला कर देख लेते हैं कि ये चलते हैं या नहीं चलते हैं और हम ट्रैक्टर की छत को भी लगा लेंगे। गाइस तो सारे खिलौने मैंने यहाँ पर निकाल लिए हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इस लाल और पीली कार को, जो कि बहुत ही सुंदर है और जैसा कि मैंने बताया इसकी विंडो भी यहाँ पर खुलती है। काफ़ी अच्छी कार है। इसका जो कलर है वो भी मुझे बहुत पसंद है, लेकिन इसका जो एक टायर है वो वाइट कलर का है। मुझे नहीं पता ऐसा क्यों है, पर चलो कोई बात नहीं, जैसा भी है अब हम इसको चलाकर देख लेते हैं। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छे से चल रही है और इसके जो टायर है वो कितने अच्छे से घूम रहे हैं और कितना अच्छा साउंड आ रहा है। वाह, मैं तो बहुत खुश हूँ। जाओ गाड़ी, अब बारी है नेक्स्ट खिलौने की। तो नेक्स्ट यहाँ पर नेक्स्ट है मेरे पास ये छोटी सी कार। तो आप देख सकते हैं गाइस कितनी सुंदर कार है और इसका जो कलर है वो है ऑरेंज एंड ब्लू। तो चलिए हम इसको भी चला कर देखते हैं कि ये चलती है या नहीं चलती है। तो इसको किस तरह से चलाना होगा, ऐसे। अरे ये तो नहीं चल रही है। ओह नो, नहीं, इसको इस तरह से चला कर देखते हैं। अरे वाह, ये भी चल रही है। वाह, ये बहुत अच्छे से चल रही है, एक छोटी कार। वाह, मैं तो बहुत खुश हो गया। वाह वाह वाह। नेक्स्ट खिलौना है हमारा ये बहुत ही प्यारा सा डंपर ट्रक, जो कि मुझे बहुत पसंद है। ये सामान ढोने के बहुत काम आता है। तो इसमें हम मिट्टी को ढोएंगे और उससे हम एक प्यारा सा घर भी बनाएंगे। इसके ऊपर मैं ट्रैक्टर की ट्रॉली को रख लूँगा और उसके बाद इसको भेज दूँगा ट्रैक्टर के पास ट्रैक्टर की ट्रॉली लगाने। अगला खिलौना हमारे पास ये टूटी हुई गाड़ी है, जो कि मैंने बताया आपको मेरी फेवरेट जेसीबी थी, लेकिन टूट गई है। पता नहीं अब ये चलेगी भी या नहीं, तो एक बार हम इसको ट्राई करते हैं। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छे से चल रही है। वाह, लेकिन
ये देखिए, ये बहुत अच्छे से चल रही है। ये है ट्रैक्टर जो कि बहुत हैवी है और इसकी जो छत है वो भी टूट चुकी है और इसकी जो ट्रॉली है वो भी यहाँ से अलग हो गई है और ये ब्लू कलर का है। तो सबसे पहले हम इसकी ट्रॉली लगाएंगे और इसकी जो छत है वो भी लगाएंगे और उसके बाद इसको चलाएंगे। तो चलो सबसे पहले हम लगाते हैं इसकी छत को। तो ये रही इसकी छत जो कि बहुत ही आसान तरीके से यहाँ ओ ये क्या हो गया? यस, ये लग गई और ये काफी अच्छे से चल भी रहा है। लेकिन इसकी जो ट्रॉली है अब हम उसको लगाएंगे। तो ये रही ट्रैक्टर की ट्रॉली और इसको हम यहाँ पर लगा देंगे और ये काफी अच्छे से चल भी रहा है। ये देखो।